आपने ये तो सुना होगा कि साउंड इफेक्ट्स आपकी वीडियोस में चार चांद लगा देते हैं, लेकिन इन्हीं को ढूंढने में हमको 4-4 घंटे लग जाते हैं, पर फिर भी नहीं मिलते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ जहाँ से आप साउंड इफेक्ट को आसानी से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं, और इस वेबसाइट का नाम है पिक्साबे। इस वेबसाइट में आपको फ्री टू यूज साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे, एंड ये सारे साउंड इफेक्ट्स रॉयल्टी फ्री है एंड फ्री टू यूज हैं। तो आप अपनी वीडियोज में यूज करिए एंड डाउनलोड करिए अनलिमिटेड साउंड इफेक्ट्स को। एंड अब आपको 4 घंटे नहीं, सिर्फ 4 मिनट लगेंगे और 4 सेकंड में आप मुझको फॉलो कर लेंगे।